वाह, ओखला वर्ल्ड सेंचुरी। ये जो आप व्यूज़ देख रहे हैं, ये व्यू, ये जो नदी है, ये रिवर है, दिल्ली और नोएडा के बॉर्डर पे है ये। आप ये सामने से जो लाइन से देख रहे हैं वो रोड है उधर से जाने के लिए, बहुत बड़ा। आप पूरे दिन भी घूमेंगे तो भी घूम नहीं पाएंगे। और ये सामने कुछ वर्ड्स हैं, आपको दिख रहा होगा वीडियो में, देखिए आपको बहुत जूम करके दिखाता हूँ आपको। और पूरा जंगल टाइप है एकदम। आप इधर आएंगे तो आपको ऐसा लगेगा कि किसी फॉरेस्ट में आ गए हैं आप।